अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई 2 दिनों से मैं रोज़ा रख रहा हूँ, 2 दिन हो गए मुझको रोज़ा रखते हुए, और आज मेरे पास अफ्तार करने के पैसे नहीं हैं। आज मेरे पास अफ्तार करने के पैसे नहीं हैं, बहुत परेशान है, मेरे घर में खाने को नहीं है। ऐसे लोग बोलते हैं, ऐसा लोग बोलते हैं। तो मेरे दोस्तों जो लोग बोलते हैं उनसे ये कहना है कि मांगो रब से, बाकी किसी से नहीं। ये मत कहो कि 2 दिन से रोज़े से फाके से हैं, खाना नहीं खाए देने के साथ अल्लाह के लोग मजाक उड़ाते हैं। आज हमें कई लोग मिले इसलिए मैंने कई बात बोल वीडियो डाल रहा है। मांगो अल्लाह से, भूखे रह लो, सब्र करो, अल्लाह से कहो। बाकी दुनिया में किसी ने को दुनिया से लोग मजाक उड़ाएंगे कि ये साला नाकाम, इसका यही है, ये करना चाह रहा है। तो आप लोग गुजारिश यही है, आप रोज़ा रखिए, इबादत के, नमाज़ पढ़िए, जो भी कुछ करना करिए अल्लाह से, दिल लगाइए, अल्लाह से लो लगाइए और मांगिए अल्लाह से। देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की, अल्लाह के अलावा कोई दुनिया में नहीं दे सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह दुकान में बैठे हैं, अल्लाह दे रहा है। जब भले किसी भी हाल में अल्लाह दे रहा है, जैसे लेने की नीयत होना चाहिए। अल्लाह चोर को भी देता है, साहूकार को, मक्कार सबको देता है, मगर लेने वाला होना चाहिए। आप ईमान से लोगे, बरकत वाला लोगे, रुपये उसमें बरकत है, समझे कि नहीं? बुझाला ना बुझाला, हाँ।